नीलकंठ, जिसे इंडियन रोलर भी कहा जाता है, भारत का एक बेहद सुंदर और आकर्षक पक्षी है। आकार में छोटा यह पक्षी अपनी सुरीली आवाज और रंग बिरंगे पंखों के कारण आसानी से पहचाना जाता है। इसके शरीर का ऊपरी भाग भूरा होता है, जबकि पंख और पूंछ चमकीले नीले रंग के होते हैं। आमतौर पर यह खुले मैदानों और पेड़ों की डालियों पर बैठा नजर आता है। नीलकंठ मुख्य रूप से अनाज के दाने और छोटे मोटे कीड़े मकोड़े खाता है।